भाई मुझे एक हायर की मशीन सेट करनी थी जिसका हुलिया कुछ इस तरीके से बिगड़ा हुआ था। तो अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, सुबह नाश्ता वगैरह करके मैं हो जाता हूँ रेडी। मुझे आज एक क्लाइंट की कॉल आई थी जिनके हाँ एक वॉशिंग मशीन खराब हुई पड़ी थी। उनका कहना यह था कि इसका टप एक साइड मार गया है। पहुंचता हूँ साइड पे जाके देखा मैंने तो इसका एक रॉड जिसको शाह हम बोलते हैं वो शाह इसका बाहर निकला हुआ था। इसके शाहों को बाहर निकाल सबको अच्छे से ऑयलिंग कर देता हूँ। ऑयलिंग करके इसको मैं दोबारा फिट कर दूँ। फिट करने के बाद मैं इसमें थोड़े बहुत पीस थर्मोकोल के भी ऐड कर देता हूँ ताकि इसकी में जो हल्की फुल्की वाइब्रेशन है वो बिल्कुल भी ना रहे। तो ये छोटा सा आज काम था, ये आज की डेट में माशाल्लाह होता है कंप्लीट और मशीन हो जाती है एकदम मस्त। तो मिलते हैं इंशाल्लाह ताला दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। तब के लिए अल्लाह हाफिज़।